Hello friends, I am champion Mahipal आज हम C language के अंदर यूज होने वाले comments और white space के वारे में जानेंगे comments होते क्या हैं? ये एक इस तरहें की statements होती हैं जिसे compiler ignore कर देता है compiler ignore करने से हमारा मतलब क्या है? जैसे इसके बाद हम बताना चाहते हैं एक अपने एक project चल रहे है उसके अंदर more than one programmers काम कर रहे हैं तो हर एक programmer क्या करता है? side में comments लिखता है जिससे दूसरे programmer को भी ये पता लग सके कि हमने particular line जो लिखी है ये कि इस purpose से लिखी है हम उसके लिए comments यूज करते हैं और उन comments को compiler ignore कर देगा वो सिरफ एक programmer या फिर जो उसे use कर रहा है उसकी help के लिए use होता है second thing है white space white space होता है जैसे ये space है हमने bracket के बाद ये particular space छोड़ा इसको कहते हैं white space print app के बाद मैं यहाँ पर space दे दूँ ये भी white space है अब इसका use कैसे करते है main चीज ये है white space जो होता है वो हमारे program को सुंदर बनाने के लिए use किया जाते है सुंदर से मतलब उसका make up करने से नहीं है सुंदर से मतलब है कि वो हमारा दिखने में सुंदर लगे उसकी readability हमें उसे पढ़ना है हमें पता लगना चाहिए कि एक program किस तरह से लिखा गया है क्या चीज इसके अंदर contained है उसके लिए हम white space उसकरते है हर बार इन curly braces के बाद जो भी statements लिके जाएंगी उसके अंदर एक particular gap होना चाहिए लेट आस पोस्ट इसके बाद मैंने कुछ लिखा एक curly brace लगा है तो यह अगे जो भी आगे जो भी शुरू होगा यह इधर से शुरू होगा यह चीज का हमें खास ख्याल रखना होता है यह होते हैं white space comment का example यह देखिए यहाँ पर मैं लिखता हूँ white space यह इसको ignore कर रहा है comments दो तरह के होते हैं एक होता है single line comment एक होता है multiline comment यह multiline comment है जब हम backslash और star के बीच में जो भी चीज लेखेंगे वो multiline के अंदर comment कर देगा यह comment अगर अगर मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर मैं बाद में comment देना चाहता हूँ single line में यह मैं लिख रहा हूँ main body यह भी comment में चला गया यह है single line comment यह है multiline comment और यह हमारा white space ओके थैंक यू फ्रेंड्स